हेलो गाइस, ये है मेरा 220 का स्पॉकेट। ये मेरा स्पॉकेट आवाज़ करता था, मतलब गाड़ी चलते टाइम कट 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 करके खड्डे में वगैरह जाने के बाद आवाज़ करता था। तो मैंने इसका बेयरिंग चेक किया लोकल मैकेनिक के पास जाके। तो ये जो बेयरिंग है ये पूरी गई चुकी है, पूरी ख़राब हुई है। आप देख सकते हो कि कितनी ख़राब हो गई है। तो ये जो खड्डे में जाने के बाद आवाज़ करती थी, तो अभी मैं इसे चेंज करा रहा हूँ और फिर देखेंगे कि कैसा आवाज़ है। ये आवाज़ हमें स्पॉकेट हिलाने से भी आवाज़ आ जाती है। थैंक यू। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं, ये पुरानी वाली है जो पूरी ख़राब हो चुकी है, और ये जो नई वाली है ये फ्रीली मूव कर रही है। तो फ्रीली मूव हो रही है, और ये देखो कितनी टाइट है, और ये ऊपर नीचे भी हिल रही है। तो ये ख़राब हो चुकी है। अब हम इसे इंस्टॉल करेंगे हमारे पल्सर 220 में, और फिर देखेंगे कि आवाज़ आती है नहीं आती है या सॉल्व होती है। इसका जो नंबर है वो है 6005। अभी इसमें कुछ साउंड नहीं है, मैं अभी आपको हीट करके बताता हूँ। तो अभी इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है, तो अभी कट कट करके आवाज़ नहीं आ रही है। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू। अगर आपको अच्छी लगी है वीडियो तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए चैनल को, और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ।